इसका बाहर का एरिया, स्टोन का सामने एलिवेशन पे काम हो गया, अभी कलर का रह गया। ये गैराज है, बाहर अभी टाइल लगने रहे हैं, टाइल्स पड़े हुए हैं, सारे सामान पड़ा हुआ है, ऑन गोइंग है, अभी काम चल रहा है इस पर ना। ये इसकी एलिवेशन, तो सारे स्टोन का काम हो चुका है, स्टोन लगा हुआ है। ये इसकी एंट्रेंस है, एंटर हुए, अभी काम चल रहा है इस पे ना। ये ड्राइंग रूम है, डाइनिंग रूम में इसकी छत है, और वॉशरूम है, ये लाउंज है, किचन है, अभी किचन का काम हो रहा है। नीचे से हमने 2 बेडरूम दिए, बेडरूम 1 है, वॉशरूम है, शावर एरिया भी, यहाँ पे स्क्रीन लगनी है शावर की ना। कमोड है, जो मैंने आपको दिखाई थी, ये सारी वही ब्रांड्स है, टाइल्स की भी वही ब्रांड है। ये सिंक है, ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पे उन्होंने डिज़ाइनर करी थी पसंद। और ये इसमें बिल्ट इन कैबिनेट्स हैं हमने, ये जो मैं टेक्टाइल आपको बता रहा था, ये वो चीज़ है। इसमें हमने ये आजकल जो चल रही है नीश वॉशरूम में ये दी है, शावर एरिया में भी दी है, ये पैटर्न वॉल है शावर एरिया की, शावर लगा हुआ है, बाकी ऊपर लाइट्स हैं, लाइट्स भी देख लेना। इस बेडरूम का डोर है, ये फिटिंग्स हैं, क्लिप्सल की फिटिंग्स हैं। ये शावर एरिया, ये वॉश बेसिन है इसकी, ये वॉशरूम है, दूसरा इसमें भी ली है, सामने शावर एरिया है।
सारी फिटिंग्स हैं। नीचे पैटर्न वॉल है, 3D टाइल्स लगे हुए हैं। कमोड है आपका, मुस्लिम शावर है, और इसमें जो मैंने दिए वुडन टाइल्स हैं ये सारे। यदि आपको इतना साफ क्लियर नज़र नहीं आ रहा हो, मट्टी है लेकिन ये अभी रेडी नहीं। ऊपर का लाऊंगे, वुडवर्क हो रहा है अभी। ये छोटा किचन दे दिया है ऊपर, ये इसका टेरेस है। एक बेडरूम है, इसकी रूफ है। ये इसका वॉशरूम है। इसमें हमने ऊपर स्काईलाइट के ऑप्शन दिए, फर्स्ट फ्लोर पे हम दे सकते हैं, ऊपर से नेचुरल लाइट आएगी इसमें ना। ये इसके पैटर्न वॉल लगी हुई है, शावर एरिया जो मैंने बताया था आपको। जैसे इसमें बिल्ट इन कबर्ड्स हैं, ये टेक्टाइल की है, इसके ऊपर शीट लगी हुई होती है, ये ना प्रोटेक्टिव शीट लगी हुई है इसके ऊपर, कैबिनेट्स हैं अंदर से। अभी वुडवर्क का काम हो रहा है यहाँ पे सारा ना। ये इसकी सिंक लगी है, मैंने आपको दिखाई थी ये सिंक भी, जो वीडियोस में दिखाई थी। ये आजकल टॉप वाली चल रही है, ये इसका डिज़ाइन है। ये इसके टाइल्स लगे हुए हैं। वुड की चौखट लगी हुई है, मैंने आपको वुड की बताई थी, रेड एंडी में बनी हुई है। ये इसका सेकंड बेडरूम है, फर्स्ट फ्लोर पे। इसमें भी हमने बिल्ट इन दी है, बिल्ट इन सब में है। सिंक हो गई, ये इसका टॉप हो गया। ये डिज़ाइन दिया है हमने, ये इसकी वेंटिलेशन के लिए दिया है। ये शावर वॉल है और इसका नीच दिया है। बेडरूम में टाइल्स लगी। ये थर्ड बेडरूम है, इसमें वॉशरूम नहीं है। ये फोर्थ बेडरूम है और ये इसमें वॉशरूम, इसमें भी हमने स्काईलाइट दे रखी है। इसमें स्लाइडिंग दी है जो आपकी, ये टेक्टाइल मटेरियल है, देखें टेक्टाइल है। ये टेरेस है। ये स्टेयर्स के ऊपर भी ना स्काईलाइट दी है।
पीछे देखें हमने ऊपर जाने की स्पायरल जो होती है वो इधर से दी है इसमें। टेरेस से आप ऊपर जा सकते हैं, छत के ऊपर। अंदर से बेसमेंट में रास्ता जा रहा है नीचे। इसमें हमने पूरा बेसमेंट बनाया है। आपको छोटा कमरे कह रहे हैं, ये एंट्रेंस से बेसमेंट, ये अब नीचे उतरे हैं और ये टाइल लगे हुए हैं और ये नीचे पूरा हॉल टाइप दे दिया है, क्योंकि आप इसमें जो है दीवारें नहीं खड़ी कर सकते, हॉल बना सकते हैं। ये पूरा बेसमेंट है। इसमें ऊपर ये वेंटिलेशन के लिए दिया है, ये लाइट्स के लिए दिया है, यहाँ से रोशनी आएगी। बाहर आ गया ये इसकी साइड्स की गली हैं। ये गली है पूरी। ये पीछे से जो हमने सर्वेंट वॉशरूम दिया है और सर्वेंट एरिया वॉशरूम है पीछे से, और एंट्रेंस पीछे से ये नीचे बेसमेंट है, बेसमेंट की वेंटिलेशन है। पूरी इसके पीछे जो गली हम छोड़ते हैं, तो मोहसिन आपको बता रहे थे उसका है ये तमाम ना, ये पूरी गली है पीछे से। ये पीछे से किचन की जो एंट्रेंस है वो है। थैंक यू।